एक घने हरे पेड़ की शाखा पर एक रंग बिरंगा तोता और एक सादा सफेद कबूतर शांति से बैठे थे। चारों ओर हरियाली थी और गांव के जंगल में एक प्यारा सा सुकून फैला हुआ था। घमंडी तोता खुद को गौर से देख रहा था। उसके पंख धूप में चमक रहे थे। चेहरे पर एक हल्की सी घमंड भरी मुस्कान थी, जैसे खुद को सबसे सुंदर मानता हो। मजाक उड़ाकर वो तोता कबूतर की ओर पंख से इशारा कर जोर से हंसने लगा। तू कितना फीका और साधारण दिखता है। कबूतर चुपचाप शांत बैठा रहा। अचानक आसमान में काले बादल छा गए। तेज हवाओं के साथ बारिश आई।